ये वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है क्योंकि ये पक्षी खुद के लिए घोंसला नहीं बल्कि सीधा पक्का मकान बनाता है। ये क्या सुन रहा हूँ मैं? इस पक्षी का नाम रूफस हॉर्नियो है, जो खुद के लिए गीली मिट्टी में घास के तिनके मिलाकर एक ऐसा मकान बनाता है जो इंसानों की कल्पना से बाहर है। ये मकान को इस तरह से डिजाइन करता है जिसमें 2 कमरे होते हैं, जिसमें से एक कमरा अपने बच्चों के लिए और दूसरा खुद लोग लुगाई के लिए। और ये घर सूखने के बाद ईंट से भी ज्यादा मजबूत हो जाता है। साथ में इस घर के दरवाजे को ये पक्षी इस तरह से डिजाइन करता है जिसमें कोई अन्य पक्षी घुस भी नहीं सकता, जिससे इनके अंडे पूरी तरह से सुरक्षित रहते हैं। वैसे इस पक्षी को रूस में मास्टर बिल्डर से भी जाना जाता है। वैसे आप इस घर को कितने स्टार देना